अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। तो यार आज मौसम भी सही ख़राब हुआ है और अभी अभी बारिश हुई है तो मैं ऊपर आया हूँ, अभी रुकी है। तो ये छत के हालात देखो, सारा छत लीक हो गया हमारे कबूतरों का। अब इनको खोल के देखते हैं अंदर क्या सीन है यार, कसम खुदा की। अभी इन्होंने अंडे भी दिए हुए थे, अब अल्लाह करे खुल जाए क्योंकि ये बड़ा जलील करता है। खुल जा खुल जा खुल जा खुल जा। ओए यार अजीब बंदा है कसम से। एक मिनट यार, मैं खोल लूँ पहले। हाँ चलो, ये देखो गाइस, सारा पानी पानी हुआ है, ये छत भी गीला हुआ है। कबूतरी तो अंडों पे बैठी हुई है और ये हमारा नार है, वो फूल के बैठा हुआ है क्योंकि उसे हल्की फुल्की ठंड लगी। और ऊपर देखें, ये यहाँ से भी पानी आया है और वहाँ से भी आया है यार, क्या अजीब कसम से। और इधर अंदर देखने, इधर तो नहीं आया पानी, इधर सब ठीक है भाई। और इधर देखें आप, इधर ये कबूतरी भी ठीक है, आपको नीचे पानी नज़र आ रहा होगा। तो गाइस अब मैं आपको सुबह आऊँगा, फिर मैं आपको सारी अपडेट दूंगा कि क्या सीन है। देखें सामने वहाँ से भी पानी आया हुआ है। अंडों को चेक कर लेते हैं, बस अंडे नहीं गीले होने चाहिए। नहीं अंडे ठीक है, बैठी रहे। चलें ठीक है गाइस, ओके। तो ये आज की हमारी वीडियो थी, लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।